बाज़ ओलिया ने और औरफ़ा ने कहा उन्होंने पूछा अहल मारिफत से बाज़ अहल्ला से कि बड़े अरसे से कोई से पूछा मेरे दिल को हज़ूरी नसीब नहीं हमारे जहनों में कई सवाल होते हैं ना कि नमाज़ पढ़ते हैं इबादत करते हैं तिलावत करते हैं ज़िक्र अस्कार करते हैं दुआ करते हैं यानी अल्लाह को पुकारते हैं निदा करते हैं अल्लाह की इबादत और उसकी मुनाजात का काम कर रहे होते हैं मगर दिल हाजिर नहीं होता बस ऐसे दुआ है तो गुजर गई इबादत के कले मात थे नमाज के गुजर गए रजू अल्लाह था गुजर गया दिल हाजिर नहीं होता इसकी आपने अपनी ज़िंदगी में कई बार मिसाल देखी होगी दिल हाजिर है या नहीं इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल है थोड़ा सा दिमाग हाजिर है या नहीं इसकी मिसाल से समझ आ जाएगी कई बार आपने देखा है कई लोग ऐसे होते हैं जिनकी कंसंट्रेशन नहीं होती उनमें वो बात सुन रहे होते हैं मगर आप कहते हैं ये हाजिर दिमाग नहीं है उसकी कंसंट्रेशन नहीं है डॉक्टर्स भी कहते हैं कि इस बच्चे को इस तालब इलम को कंसंट्रेशन की कमी है वो घंटों घंटों बैठते हैं किताबों पर वो कहते हैं, मुझे कुछ याद नहीं होता हर एक का प्रॉब्लम, का प्रॉब्लम नहीं होता बाजुकात बहुत से लोगों को कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन का प्रॉब्लम होता उसकी ही नहीं है क्या पढ़ा वो घंटों बैठा रहा आंखों के आगे अल्फाज सतरे सफे गुजरते रहे उसकी कंसंट्रेशन ही नहीं तो वो फिर आगे जब याद कैसे होगा बाजुकात आप गुफ्तगु सुनते हैं खिताब तो बाद परेशानियाँ होती हैं इसका सबब बाज़ों की कॉन्सेंट्रेशन का या लैक ऑफ बाज़ों का तो लैक ऑफ अलर्टनेस होती है आप एक चीज़ को देखते हैं तो गलत पड़ जाते हैं आप देखते हैं तो पेज नंबर गलत पड़ जाते हैं लफ्ज़ कुछ और लिखा हुआ था सही पढ़ रहे हैं कुछ और समझ के पढ़ रहे हैं गलत पढ़ लिया डॉक्टर के पास जाते हैं ये क्या मैट वो कहता है ये लैक ऑफ अलर्टनेस अलर्ट नहीं है माइंड आपका उसके फिर रीजन अलग होते हैं मेडिकल रीजन होते हैं लेकिन मैं आपको सिर्फ अलामत समझा रहा हूं कि अगर दिमाग यानी माइंड अलर्ट ना हो तो चीजें आपके सामने होती हैं आप गलत पढ़ रहे हैं कंसंट्रेशन ना हो तो आप जो पढ़े जा रहे हैं या सुन रहे हैं आपकी समझ में नहीं आता क्या बाद में अगर पूछें भी वो बात याद है मैंने क्या कही थी कहते हैं क्या बात वो उसके कान सुन रहे थे मगर दिमाग उसका अलर्ट नहीं था या कंसंट्रेशन नहीं थी वो चीज़ ही उतर जाती अब ये मिसाल तो समझ में आ गई ऐसा तो होता है कि नहीं वाक़ ज़िंदगी में बाज़ात आर्जी प्रॉब्लम होता है आदमी को यादाश्त में आर्जी प्रॉब्लम है कोई मुश्किल है परेशानी है जिन तफक्रात में है तो वो भी उस पर भी ये हालत वारद हो जाती है तो बाज़ात परमानेंट प्रॉब्लम होता है उसकी फिर अलग एक्सरसाइजेज़ होती हैं ट्रीटमेंट्स होते हैं थेरेपीज़ होती हैं पर जिससे वो चीजें और अगर कोई मेडिकल रीजन है तो फिर वो होता है फिर वो उसकी अलर्टनेस और कंसंट्रेशन उसकी रिस्टोर करवाते हैं जिस तरह दिमाग हाजिर नहीं होता इस तरह इबादत में बहुत सों का दिल हाजिर नहीं होता अब आप समझ गए बात को अब उस मिसाल से अच्छी तरह समझ आ गई बात की बंदा इबादत करता है अल्लाह का जिक्र कर रहा है तिलावत कर रहा है मुनाजात कर रहा है दुआ कर रहा है, कर रहा है मगर दिल हाजिर नहीं तो किसी ने सवाल किया दिल हाजिर नहीं पाता क्या करूं अब दिल हाजिर होना इसके भी दो दर्जे हैं पहला कि दिल हाजिर हो उस चीज में जो इबादत जो जिक्र जो जो तिलावत आप कर रहे हैं अल्लाह की याद मुनाजात उसमें दिल हाजिर हो यह अदना दर्जा है दिल की हाजिरी क्या की ये अदना दर्जा है पहला दर्जा है तो हर शख्स जो हाजिर दिमाग होता है उसी तरह हाजिर कल्ब हर शख्स जिसका दिल हाजिर हो जरूरी नहीं कि वो साहिब हुजूर कल्ब भी है दिल का हाजिर होना और चीज है और दिल को हुजूर नसीब होना उससे ऊपर की चीज है उसको हुजूर कल्ब भी कहते हैं क्या यानी दिल की हुजूरी दिल की एक है कि आपके जिक्र में अजगार में इबादात में तात में तिलावत में नेक काम में जो कर रहे हैं तो दिल जमी के साथ दिल हाजिर है दिल आपके जिक्र और आपकी तात के साथ जुड़ा हुआ है कनेक्टेड है डिसकनेक्टेड नहीं है जो इबादत और तिलावत कर रहे हैं उस जगह से डिसअपियर नहीं हुआ दिल कनेक्टेड है यह है दिल का हाजिर होना जैसे दिमाग का हाजिर होना ठीक है अब अगली बात कही दिल का हाजिर होना एक दर्जा है और ये कई लोगों को नसीब हो जाती है कि उसका दिल हाजिर है यानी दिल जमी हो गई जाहिर इबादत अमल ता तिलावत जिक्र असगार दुआ जहां कर रहा है उसके साथ दिल उसका जुड़ा हुआ कनेक्टेड है ये कुनेक्शन है यह हो गई हाजिरी कुछ लोग इससे बुलंद दर्जे के लोग होते हैं और उनका दिल का हाजिर होना वो जिक्र के साथ नहीं होता वो मजकूर के साथ होता है यानी वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाए तो उसको हुजूरी कहते हैं पहले था जिक्र के साथ हाजिर हो क्या और अब क्या बात बता रहा हूं जिसका जिक्र हो रहा है उसकी बारगाह में हाजिर हो उसकी बारगाह में तब हाजिर होता है दिल जो दिल उसके साथ जुड़ जाते हैं उसको कहते हैं कि इसके दिल को हासिल है। उसके दिल को हुजूरी, हुजूरी रसाई है क्या अब इसको भी मिसाल से समझा दूं ताकि आपको और इजी हो जाए जैसे मैंने दिमाग की मिसाल दी भाई ये हाजिर दिमाग नहीं और अगर किसी को अलर्टनेस मिल जाए और कंसंट्रेशन मिल जाए तो क्या हर वो शख्स जिसको दिमागी अलर्टनेस और कंसंट्रेशन मिल गई है क्या उसको दिमाग की रसाई भी मिल जाएगी कि जो बात समझाई जा रही है उसकी डेप्थ तक उसके सारे राज भी समझ जाएगा पा जाएगा क्या ये इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी भी मिल जाएगी नहीं अभी तो अलर्ट हुआ है बकाया तो कैपेसिटी है कितना उसको पाता है और कितना नहीं पाता तो पहला दर्जा के जो गैर हाजिर था दिमाग वो कम से कम हाजिर हो गया अब हाजिर हो जाने के बाद कितना समझता है कितनी रसाई पाता है और कितनी नहीं पाता ये फिर उसका अपना अब समझ गया है? नसीब है इसी तरह दिल का हाल है जो गैर हाजिर था वो हाजिर हो गया वो हाजिर हो गया और अब उससे आगे हाजिर होने का मतलब ये नहीं कि रसाई भी पा गया जिसका जिक्र हो रहा था जो मजकूर था जिस बारगाह में कि याद हो रही थी कि उस बारगाह में भी पहुंच गया तो इस मजलिस में हाजिर होने का मतलब नहीं कि वहां भी पहुंच गया वो रसाई है उसको हुजूरी कहते हैं तो अब किसी ने कहा कि वो बात बयान की कि मेरा दिल हुजूरी नहीं पाता हाजिरी की बात नहीं की क्या हाजिरी की बात हुजूरी नहीं पाता उस बारगाह में नहीं जाता मेरा दिल वहां उस बारगाह में दिल को गायब पाता हूं पूछा कि कब मेरा दिल वहां पहुंचेगा कि मैं दिल को पाऊं अल्लाह की बारगाह में कब ऐसा होगा इज़ा जब तुम्हारे दिल में हक तुम्हारे दिल में अल्लाह ठिकाना कर लेगा जब तुम्हारे दिल में अल्लाह आएगा अल्लाह उतरेगा तब तुम उसकी बारगाह में दिल की हुजूरी पाओगे उन्होंने पूछा कि अल्लाह कब उतरेगा मेरे दिल में अल्लाह का नजूल क्या मेरे दिल में अल्लाह का नजूल कब होगा अल्लाह कब मेरे दिल में आएगा तो जवाब दिए जरता अनहो मादून अल्लाह का फरमाया जब उसके गैरों को दिल से निकाल दोगे जब गैर चले जाएंगे तो वो आ जाएगा वो गैरों के होते हुए उस दिल में नहीं आता ये बात समझ में आई और गैर कौन है हर वो चीज जो अल्लाह को पसंद नहीं है तो दिल में उसकी मोहब्बत और शहावत और रगबत भी पड़ी हुई हो और चाहे कि उसमें अल्लाह भी आ जाए तो अल्लाह की गैरत इसे गवारा नहीं करती वो कहता है भाई तुमने उनको दिल में सजाया हुआ है तो उसी से दिल लगा लो फरमा इजरता हला अन हो मादून अलहक जब उसके गैर निकल जाएंगे तब वो आ जाएगा खुलासा इस कलाम का हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई वाह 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 हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई अब तो आ जा अब तो खलवत हो गई तो उसका कायदा यह है कि जब उसके गैर चले जाते हैं दिल से और दिल नहा खाना बन जाता है खलवत कदा बन जाता है उसमें कोई और गैर नहीं रहता और दिल खाली हो जाता है उस वक्त वो जलवागर हो जाता है और जब अब मैं आपको वो इमारफत की तरफ ला रहा था कि जब वो दिल खाली हो गया गैर से तब वो जलवागर हुआ और जब वो जलवागर हुआ तो दिल जिंदा हो गया और जो जिंदा हो गया कामिल जिंदा हो गया वो उसके रहने लग गया वो उसके रहने लग गया सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें